Hello everyone, I welcome you all in this on this YouTube channel of TechCube Gate classes. So I just want to brief you that what is this TechCube. TechCube is basically the TechCube Technical Education Quality Improvement Program. So this is basically the project of the Government of India and the world financially supported, that is by the World Bank. Okay, so under the phase 3 of this TechCube, we call it as a TechCube 3. Okay, so under this third phase of this TechCube, basically government has selected 1500 plus faculty members, those who have completed their graduation, post-graduation and PhD from IITs. Most of them are pursuing their PhDs, but many are completed. Okay, so what we are doing is basically we are teaching in the 12 low income states, or you can say that rural areas especially, is okay to improve the quality in the engineering and the technology. So whatever the universities are there that is affiliated with the engineering and technology, like universities or the colleges, we are working in that. Okay, so from past 3 years basically we are working, and like nowadays from last year onwards only the everything has come on the online. Okay, due to the pandemic situations, so we have also started the GATE classes. Okay, so those who are preparing for the GATE examinations, they can join this examination, they can join these channels. Okay, they can join this YouTube channel of this TechCube GATE classes and they can access the video. A few more things, that is why we started, because like as we are working in the rural area, so what we feel that if you are staying in a, if you are studying your BTech or BE in the urban areas, then like nowadays almost in every city the coaching is available for GATE or engineering services examination. But in the rural areas where the students are traveling like more than 50 kilometers a day for the university classes, at the end of the day it's very difficult for them to go for the coaching classes. Okay, because there is no timing after that. So that's why we have initiated, like they can access these videos and they can prepare for any of the examinations. I am saying any of the examinations because nowadays basically GATE syllabus, when you means if you will pick any of the examination, whether it's like Public Service Commission, Engineering Services, this Administrative Services, or JEN, AEN, SSC, JEN, or any of the examinations, whatever the examination available in the market. So if you will pick that, you will see that GATE is basically the complete syllabus of that is related with the GATE only. Okay, and little bit is changing, but more than 95% syllabus is same with the GATE examination. Okay, so another thing is what we are going to do in this GATE classes. Actually, in the GATE, if you are preparing for only GATE examination, then like you just go for the formula only. Okay, in the market there are different types of the books are available in which synopsis is mentioned. So you just go for the that and just prepare for the GATE examination and just go for the numerical problems. Because GATE mein hota kya hai? GATE mein agar aap koi bhi ek numerical dekhenge, to aapko uska agar aapko numerical ka concept agar pata hai. Then just put the formula and get the value and get the answer. Okay, yahi hota hai. But when you talk about the engineering services examination or any of the conventional examination, there is like a proof, complete proof is required. Okay, and sometimes how to get this formula, this derivations has been asked like in 10 marks or 20 marks. Okay, if you are talking about the any of the conventional examination. So what we have started, in which basically we will cover the complete derivations of the formulas, that from where we are getting these formulas. Okay, so that it will be benefited for the conventional exam to you for the conventional examinations as well. Okay, so that's all we are going to do in these videos. And okay, thoda main apne, so please if you want to access all the videos of all the subjects or maximum of streams in the engineering, you can subscribe this channel. Okay, so main apne bare mein bata deta hu. Okay, my name is Mohit Teacher and I have completed my MTech or post graduation, you can say, from the IIT Roorkee in 2013-15 batch. Okay, I have cleared GATE so many times, but this is the best rank that I have secured, AIR 905 in GATE 2013.
I have a 6+ year of teaching experience in the engineering and technology field, or especially in the manufacturing technology. So from past 4 year, I'm teaching machining, machining processes, manufacturing processes, and the advanced machining process. So that's why I have taken this subject of this GATE exam. Okay. So what is this subject is? The subject name is machining and the machining tool operations. So I have not changed anything in this terms, these four terms. Okay. So it is as per the GATE syllabus only. Okay. So this is the lecture one, and the topic that we are going to cover in this session, in this lecture, is syllabus discussion and the analysis part. Analysis part means how many problems has been asked previously in the GATE examinations, and what is the weightage, that there may be a chance that every time in the GATE examinations every year, how many marks or how many questions that has been done. Okay, so again, I welcome you all on the Let's Crack the GATE along with the TechCube faculties. Okay, so let's start. Okay, so isko thoda main shift kar deta hu. So machining and the machine tool operations. Okay, so this is a screenshot of the from the GATE syllabus only. Okay, तो देखिए इसमें क्या है कि मैकेनिक्स ऑफ मशीनिंग पहला टॉपिक है, देन सेकंड इज बेसिक्स मशीन टूल. तो मैंने क्या किया है कि इन इंडिविजुअल टॉपिक्स को क्या किया है कि अलग अलग कर दिया है, ठीक है, एक साथ ना लिख के. बिकॉज क्या है कि मैं आज का जो ये लेक्चर है ये पूरा इसी के ऊपर है कि ये टॉपिक्स क्या क्या है और इसमें ये टॉपिक क्या है और इसमें सब टॉपिक्स क्या क्या है. ठीक है, मान लीजिए कि गेट ने सिलेबस जिन्होंने बनाया गेट कमिटीज ने, उन्होंने क्या है कि ये पॉइंट्स लिख दिए हैं नाउ, बट इस पॉइंट्स का मतलब क्या है. ठीक है, ये कभी कभी ये बहुत सारे मेनी केसेस इट इज द यूनिट्स और सिलेबस भी है. ठीक है, सो दैट्स वी आर गोइंग टू डिस्कस. तो मैंने क्या किया है कि देखिए ये इंडिविजुअली इधर लिख दिया है. ठीक है, सो देयर मैंने कुछ भी चेंजेस नहीं किया है. ओके, ठीक है, तो मैकेनिक्स ऑफ मशीनिंग जो फर्स्ट टॉपिक है आपका, दिस इज द मैकेनिक्स ऑफ मशीनिंग एंड दिस इज द टर्म्स व्हिच इज बेसिकली द बेसिक. मैकेनिक्स मतलब क्या होता है, जो आपका मूवमेंट हो रहा है बेसिकली. ठीक है, आप उसको डिफाइन करना चाह रहे हो एंड मशीनिंग में जो मूवमेंट्स है आप उसको डिफाइन करना चाह रहे हो. तो मशीनिंग में जो मूवमेंट्स डिफाइंड होता है दैट इज ऑफ द बेसिक्स ऑफ द मेटल कटिंग और बेसिक्स ऑफ द मशीनिंग. ठीक है, और मेटल कटिंग भी आप इसको कह सकते हैं. ठीक है, और मेटल कटिंग. ठीक है, नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस एंड फ्रॉम वेयर वी विल स्टार्ट फ्रॉम द पर्पज एंड प्रिंसिपल ऑफ मेटल कटिंग, दैट व्हाई वी आर यूजिंग दिस मेटल कटिंग और मशीनिंग आल्सो. यू कैन से देखिए, तो मैं ये दोनों चीजों को बार बार क्यों बोल रहा हूँ, मेटल कटिंग एंड मशीनिंग, बिकॉज देखिए मशीनिंग का मतलब क्या होता है कि यू आर रिमूविंग द मटेरियल, और मेटल कटिंग का मतलब क्या है कि आप मेटल को कट कर रहे हैं. तो दोनों का मतलब जो है वो सेम है. ठीक है, देयर इज नो नीड टू कंफ्यूज. सो फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद द पर्पज एंड द प्रिंसिपल पार्ट ऑफ दैट एंड देन वी विल गो फॉर द कंसेप्ट ऑफ द डायरेक्ट्रिक्स इन द जनरेट्रिक्स. ओके, कंसेप्ट ऑफ डायरेक्ट्रिक्स एंड जनरेट्रिक्स. ठीक है, then we'll discuss about the basic terminology, basic terminology of the metal cutting. Now this basic terminology includes the terms which is related with the R, like uncut chip thickness ratio, T uncut chip thickness, TC chip thickness, TS basically the shear thickness, means thickness in the primary shear zone. This phi that is shear angle, alpha that is a rake angle, V which is a cutting velocity, VC chip velocity, and VS that is shear velocity. So we'll go to discuss about basic terminology. These are the terms that what these terms are belongs to, and what is the relationship between them. Okay, so on the basis of that relationship only, there are different types of the numerical problems has been asked previously, and basically the problems are based on that relation only. Okay, so that we will discuss, and in the last we'll discuss the different types of the chips. Okay, and this different types of the chips with respect to the material and with respect to the parameters. Okay, so when we are changing the parameters and when we are changing the materials, what chips we are getting. Okay, so that we will discuss, and this is and because like when we are talking about the basic of the metal cutting,
We can just leave the second topic, but this third topic, fourth, fifth, and sixth, all these topics we can include in this basics of the metal cutting only. Okay, so when we'll complete up to this one, that types of the chips, we'll go for the geometry part of the single point cutting tool and the multi point cutting tool. Okay, so basically, once we'll complete up to it, we will go for these two topics combinedly. Okay, tool geometry and materials of the single point cutting tool and the multi point cutting tool. इसका मतलब क्या है? Combination use करने का मतलब ये है कि like we will prepare a prototype of a single point cutting tool by using the rubber and the cutter. Okay, and basically cutters को use rubber prototype बनाने का मतलब क्या है कि there are different types of the angles are there. Okay. तो जब आप डिफरेंट एंगल को आप खुद अपने प्रैक्टिस से बना लेते हैं, बिकॉज हम सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की बात तो करते हैं, लेकिन उस सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की ज्योमेट्री स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होती है बेसिकली. ठीक है, तो जब ज्योमेट्री ही नहीं पता है आप लोगों को, तो आप जो एंगल्स हैं उसमें उसको एक्चुअल में आप फील कैसे कर सकते हैं? ठीक है, एंड रियली व्हाट आई फील इज के लाइक आई एम टीचिंग दिस सब्जेक्ट फ्रॉम past 3 year, and every time like I'm using this exercise in the my class. Okay, so I actually get to know that ke students are getting something, means unko jo angles hai unka matlab samajh mein aa raha hai. आपका मटेरियल क्यों बनाया जा रहा है, आपकी कटिंग एज क्यों बनाई जा रही है, आपके एंगल्स क्यों बनाए जा रहे हैं, बेसिकली उनका उनको मतलब समझ में आ रहा है. ठीक है, सो व्हाट आई पर्सनली फील इज वी शुड गो दीज टू टॉपिक अलोंग विद द इन सेम, मतलब दोनों को साथ में हम कवर करेंगे ताकि अच्छे से समझ पाए हम उसको. ठीक है, then we'll go for the tool life and the tool wear part, and we'll also discuss different types of the numerical problems along of the tool life calculations that has been asked previously in the gate examination, and in that we'll go for the tool wear. So there are different types of the tool wear available, and among them 90% are related with the two wears only, crater wear and the flank wear, that we will also discuss. Okay, we'll also discuss the economics of the machining operations. So machining is here we are talking about only the tool, not only the workpiece material, because jab hum economics ki baat karte hain to economics generally kis pe kiya jayega, jo aapki koi cheez important hai. Ab workpiece ek taraf hai ek taraf tool hai, to dono mein se kaun sa important, jo tool hai wo important hai. Theek hai, kyun? Kyunki aapne maan lijiye ki koi ek company hai, theek hai, टूल जब आप व्हेन यू आर परचेजिंग अ टूल, दे आर डिफाइनिंग अ लाइफ इन मिनट्स, लाइक इतने टाइम तक आप एक सिंगल पॉइंट कटिंग टूल को यूज कर सकते हो. ठीक है, देन आफ्टर दैट यू हैव टू गो फॉर द ग्राइंडिंग ऑपरेशन. तो कितने टाइम तक मैं उसको यूज कर सकता हूँ, दैट डिपेंड्स व्हाट पैरामीटर्स आई एम यूजिंग. ओके, कंपनी ने तो पैरामीटर्स डिफाइन करके भी दे दिए, लेकिन जो हमारे वर्कर्स हैं वो उनका यूटिलाइजेशन या फिर वो उनकी जो पैरामीटर्स हैं उनपे मशीनिंग कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं. अगर वो नहीं कर पाते हैं, एंड इट्स वेरी डिफिकल्ट कि आपका जब तक मशीन सीएनसी नहीं है तब तक इट्स वेरी डिफिकल्ट टू मेक दीज पैरामीटर्स ऑप्टिमम. ठीक है, सो दैट विल चेंज. सो द टूल लाइफ डेफिनेटली इट विल अफेक्ट विद द पैरामीटर्स दैट वी आर यूजिंग. सो डेफिनेटली वी हैव टू कंसिडर द इकोनॉमिक्स पार्ट ऑफ द टूल. ओके, नॉट ओनली द वर्क पीस, क्योंकि अगेन वियर होता है. तो वियर इज क्या है, वियर क्या है, आपका लॉस ऑफ द मटीरियल है. तो ऑटोमेटिकली जब आप मशीनिंग कर रहे हो तो लॉस ऑफ द मटेरियल फ्रॉम द वर्कपीस तो होगा ही होगा. ठीक है, बट अगर आपका टूल से मटेरियल अगर रिमूव हो रहा है तो ये एक बड़ी बात है, एंड यू हैव टू बी थिंक अबाउट ऑफ दैट. सो हमने यहाँ पे हमें जरूरत नहीं है थिंक करने की, जिन्होंने इसको डिराइव किया है उन्होंने पहले ही सोच चुके हैं वो लोग. वी जस्ट हैव टू स्टडी दैट. ओके, एंड विल ऑल्सो स्टडी अबाउट देर आर टू केसेस बेसिकली विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज मिनिमम ऑफ द प्रोडक्शन कॉस्ट. ओके, minimum of the production cost that we have to consider first, and second is the maximum production rate. Okay, in dono ko kam karna aur zyada karne ke basis pe hi hame is economics ko study karna hai, and what we have to optimize tool life and the cutting speed. Okay, jo bhi hum karenge wo optimum hoga isme. Now we should come to the second topic. Okay, dekhiye ye basically kya hai, आपका एक टॉपिक लिखा हुआ है, लेकिन देखिए मैं इसको थोड़ा डिटेल में ले जाता हूँ आपको घुमाने के लिए. इसमें बेसिक मशीन टूल्स हैं, तो जितने भी मशीनिंग ऑपरेशंस हैं कन्वेंशनल मशीनिंग, वो हमें इसमें स्टडी करना है. ठीक है, तो बेसिक क्या है आपके, लेथ मशीन है. बाय द वे लेथ मशीन को हम मशीन ना बोल के मशीन टूल बोलते हैं, दैट विल ऑल्सो सी.
लेथ है आपका, मिलिंग हो गया आपका, ठीक है, शेपर हो गया आपका, इसके अलावा ये आपका ड्रिलिंग हो गया, ग्राइंडिंग हो गया, ये वो है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत सारी मशीन्स हैं जिनका नाम मैंने यहाँ नहीं लिया, लाइक प्लेनर मान लीजिए, स्लोटर मान लीजिए, ठीक है। अगेन देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ द मशीनिंग, बट दीज आर बेसिक। ओके, नाउ इसमें हम लोगों को क्या स्टडी करना है कि देखिए, हम अगर मान लीजिए कि मैं आपको लेथ पढ़ाने लगूं तो इट विल टेक 5 to 6 आवर्स। ओके, तो जैसा कि मैंने बोला कि व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज, मैं आपको यूनिवर्सिटी टीचिंग तो कर नहीं रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो एक पूरी लेथ मशीन को समझाने के लिए 5 to 6 आवर्स तो स्पेंड करूंगा नहीं, मैं उतना स्पेंड करूंगा जितना आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है, नॉट ओनली फ्रॉम द गेट एग्जामिनेशन, फ्रॉम द अदर एग्जामिनेशन एज वेल, ठीक है। जो भी डेरिवेशंस की रिक्वायर है या फिर जो भी ऑपरेशंस मुझे इन मशीनिंग ऑपरेशंस में आपको बताने हैं, दैट विल आई विल एक्सप्लेन यू फ्रॉम माय साइड। ओके, तो मिलिंग है, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ड्रिलिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ग्राइंडिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, शेपर, ये जो जितने भी है बेसिक, on this basically the problems has been asked previously in the gate examination, and not only in the gate examination but from the in the conventional examination as well. So all these are very very important. So what we will study in that, we will study the basic of the theory part, means not in detail again, but the what is required, really required, different types of the operations that we can perform on these machines, different types of these machines, okay, just maybe here, and the calculation part. Now this calculation will be related with the timing, machine timing, and MRR, and whatever the other things that is available usually in these machines. Okay, so that we will discuss. Okay, and that will go to the this we have completed. Next, we'll move to the this one, that is principle of the non-traditional machining processes. तो देखिए, non-traditional भी बोलते हैं, non-conventional भी बोलते हैं कभी कभार। देखिए, अब गेट में तो क्या है कि टॉपिक लिख दिया गया है, ठीक है, लेकिन जब आप इसको जब मैंने एडवांस मैन्युफैक्चरिंग टीच किया है, लाइक मैंने पढ़ाया है, सो व्हाट आई फील इज दिस इज अ कंप्लीट एटलीस्ट 2 यूनिट्स। ओके, तो 2 यूनिट्स में क्या क्या है आपका, देखिए अगर टॉपिक लिखा है, सिर्फ टॉपिक लिखा हुआ है कि नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेसेस, तो जितने भी प्रोसेसेस हो सकते हैं वो सब हमें कवर करने हैं, ठीक है, क्योंकि तो प्रोसेसेस क्या हो सकते हैं, दैट इज केमिकल मशीनिंग, ECM इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग, EDM इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग, अल्ट्रासोनिक मशीनिंग, एब्रेसिव जेट मशीनिंग, AJM, ठीक है, इसके अलावा लाइक वाटर जेट मशीनिंग, ठीक है, दोनों का कॉम्बिनेशन ले लीजिए, एब्रेसिव वाटर जेट मशीनिंग, इसके अलावा बहुत सारे ऑपरेशंस हैं और मशीनिंग ऑपरेशंस हैं बेसिक जो अवेलेबल हैं, दैट वी हैव टू स्टडी। नाउ इन सब में क्या है कि अभी तक जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो इन दोनों ऑपरेशंस पे ज्यादातर पूछे गए हैं, हालांकि USM और AJM पे भी क्वेश्चन आए हैं सिंगल 1 मार्क्स में, लेकिन ECM और EDM पे क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं। तो व्हाट वी विल डू इज लाइक अगर आप देखेंगे तो देखिए, इंडिविजुअल प्रोसेस को कवर करने में हमें एटलीस्ट 1 यूनिट लगती है, क्योंकि आप अगर मान लीजिए कि हम केमिकल प्रोसेस पढ़ रहे हैं तो हम सडनली ECM पे कैसे जंप कर सकते हैं, ठीक है, दैट कैन नॉट बी पॉसिबल। तो विल स्टार्ट विद द वेरी बेसिक वन, दैट इज केमिकल मशीनिंग, एंड वी विल कवर दैट इन इंडिविजुअल क्लासेस, बट इंडिविजुअल क्लासेस कवर में आपके CM, USM और ये वाले हो सकते हैं, लेकिन ECM और EDM आपका सिंगल क्लास में कवर नहीं हो सकता है, क्यों, क्योंकि उसमें उसकी थ्योरी है, उसकी मटेरियल रिमूवल, मेटल रिमूवल, मटेरियल रिमूवल रेट है MRR, और न्यूमेरिकल पार्ट है, ठीक है। तो एटलीस्ट इट विल टेक मोर आवर्स देन व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग इन दिस अदर प्रोसेसेस। ओके, सो व्हाट वी विल डिस्कस इन दैट, इन दिस कंप्लीट नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेस, दैट थ्योरी, ओके, एंड द न्यूमेरिकल पार्ट, दैट न्यूमेरिकल पोर्शन और द फॉर्मूलाज दैट इज अवेलेबल टू अस, ओके, एंड विल ट्राई टू डिराइव दैट फॉर्मूला एज वेल। ओके, नेक्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट the work holding devices, that is jig and the fixture. Okay, तो इसमें क्या है कि अभी तक देखिए ज्यादा नहीं आया है, ज्यादा गेट में नहीं पूछा गया है, लेकिन अदर एग्जाम्स में काफी jig and fixture से क्वेश्चन आते हैं। सो जितना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के परस्पेक्टिव से है, दैट वी विल ट्राई टू कवर। ओके, एंड लाइक नॉट ओनली ऑन दिस प्लेटफॉर्म बट ऑन अदर प्लेटफॉर्म्स वेयर आई एम डिलीवरिंग माई लेक्चर्स, द स्टूडेंट्स हैज बीन आस्क्ड दैट वी शुड गो फॉर द design part of jig and fixture, so that also I will cover here only, that is design of the jig and the fixture. देखिए
थोड़ा सा ट्रिकी है, ज्यादा लेंदी है, थोड़ा सा ट्रिकी है, बट ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है. सो देयर इज नो नीड टू वरी, ठीक है, इन द जीएन फिक्स्चर पार्ट. सो लाइक ये तो हो गया कि व्हाट वी आर गोइंग टू स्टडी इन अपकमिंग वीडियोस. अब देखिए मैं बता देता हूँ कि आपको कितना टाइम लगेगा. फर्स्ट ये वाला पोर्शन जो हमने, मैंने ये वाला बताया पूरा, ठीक है, ये प्लस ये वाले टॉपिक्स हैं आपके अप टू दिस वन, इकोनॉमिक्स ऑफ द मटेरियल, इसको छोड़ दीजिए. तो वी विल टेक, इट विल टेक 5 to 6 hours. ओके, अगर हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स को कंसिडर नहीं करते हैं तो, ठीक है, तो इट विल टेक 5 to 6 hours. देन वील गो टू द बेसिक ऑफ द मशीनिंग पार्ट, लाइक लेथ इज इजी, शेपर इज इजी, ड्रिलिंग इज इजी. मतलब इजी का मतलब है छोटे छोटे हैं, इजी तो है ही सभी, तो ये एक एक लेक्चर में हो सकते हैं. लेकिन मिलिंग आपका बहुत बड़ा पोर्शन है, ग्राइंडिंग आपका थोड़ा सा, मिलिंग आपका 2 to 3 hours आपको लगे, हमें लगेंगे, एंड ग्राइंडिंग में हमें 2 hours एटलीस्ट तो लगेंगे ही, क्योंकि देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ द मशीनिंग ऑपरेशंस इज अवेलेबल. सो बाकी सब में आप 1-1 hours कह सकते हो. तो टोटल ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि लाइक 5-6 hours में भी आपको लगेंगे, ठीक है, इसमें 5-6 नहीं, इसमें 7 to 8 hours लगेंगे, 7 to 8 hours, इसमें 5 to 6 hours आपके लगेंगे. Next, when we'll go for this non-traditional operations, machining operations, then these will take half an hour or 1 hour. But क्योंकि देखिए, अगर आपका half an hour है, इसका मतलब ये नहीं है कि जैसा मैंने बोला कि आपका chemical machining आज खत्म हो गया तो आप USM start कर लो या कोई दूसरा process start कर लो, that cannot be possible. So it will again take half, मतलब 1-1 hour अगर आप इसका consider करते हैं, it will take 2 to 3 hours in ECM and EDM. So again it will take 5 to 6 hours. ओके, मैं अगेन आपको ये कह रहा हूँ कि लाइक जैसे केमिकल मशीनिंग है, एक वीडियो आपने बना लिया है तो ऐसा नहीं है कि आप दूसरा वीडियो उसी में स्टार्ट कर सकते हैं. सो इट विल बी लाइक हाफ एन आवर, तो हाफ एन आवर ही मैं उसको कंसिडर करके चल रहा हूँ, ठीक है. सो इट विल टेक 5 to 6 hours एंड इट विल टेक दिस 1 to 2 hours, दिस वन. ओके, सो टोटल विल बी लाइक 8 hours, 6 दैट इज 14, 6 दैट इज 20 एंड 22 hours. तो मोस्ट प्रोबेबली 22 hours और 24 hours मैक्सिमम कह लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपका एक दिन के बराबर हो जाएगा. तो एक दिन के बराबर पढ़ने पे आपको कितना मिलेगा वो मैं बता देता हूँ, कितना मार्क्स मिलेगा. देखिए ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, ये वाला मिला के इसमें से अभी तक जो मैंने क्वेश्चंस तैयार किए हैं लाइक 2001 से लेके 2020 तक, सॉरी 19 तक, ठीक है, तो उसमें टोटल मेरे पास 41 क्वेश्चंस हैं. और 41 मान लीजिए कि मेरे से अगर कोई गलती हुई है, छूट गया होगा क्वेश्चन, तो मैं मान लेता हूँ कि चलिए 2020 तक टोटल आपका 45 क्वेश्चंस पूछे गए होंगे, ठीक है. देखिए ये अनुमान है क्योंकि ह्यूमन एरर्स ऑलवेज बी देयर. ओके, तो देखिए अगर मान लीजिए कि 20 साल में आपके 45 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इसका मतलब क्या है कि एवरी ईयर देयर इज 2 questions. ओके, इफ देयर आर 2 questions देन डेफिनेटली इट विल गिव यू 3 to 4 marks, ठीक है, क्योंकि या तो 1 marks का आएगा या फिर 2 marks के आएंगे, ठीक है. तो डेफिनेटली इट विल गिव यू 3 to 4 marks, ठीक है, ये वाला स्टडी करने पे. दिस फर्स्ट वन, दिस सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, टूल ज्योमेट्री, टूल लाइफ एंड द इकोनॉमिक्स ऑफ द मशीनिंग. नेक्स्ट जब हम इसकी बात करते हैं, तो मैंने इसके जो न्यूमेरिकल्स तैयार किए हैं, दैट इज 1987 से लेके 1991 तक तो कोई न्यूमेरिकल नहीं पूछा गया है मशीनिंग पे, बट 91 से लेके 2020 तक आपके टोटल 22 क्वेश्चंस अराउंड पूछे गए हैं, ठीक है, जिसमें न्यूमेरिकल और थ्योरी वाले दोनों ही आ गए हैं. तो 22 क्वेश्चंस अगर पूछे गए तो देखा जाए तो 30 साल में 22 क्वेश्चन, मतलब कितना, 0.75 और 0.7 का रेशियो, ठीक है. तो देखिए मैं ये नहीं कहूंगा कि इससे एक क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन ये जो आपका 5 to 6 hour अगर पढ़ेंगे आप लोग, तो वट एवर द कैलकुलेशन दैट वी आर डूइंग, या फिर वट एवर द थ्योरी और ऑपरेशन और डिफरेंट टाइप्स ऑफ द मशीनिंग दैट वी आर गोइंग टू स्टडी, दैट इज वेरी इजी. मैंने ये प्रॉब्लम्स परफॉर्म की हैं, तो मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ कि वंस वी विल कंप्लीट दिस पार्ट एज वेल एज अलॉन्ग विद दिस न्यूमेरिकल पोर्शन दैट हैज बीन आस्क्ड प्रीवियसली, आप ये अगर 1 से 2 marks का इसमें से आता है, then definitely you will get that marks. क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है कि न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ठीक है, और न्यूमेरिकल हमेशा जब भी आएगा आपका किसी भी मशीनिंग पे, तो आपको 2 marks देगा, 1 marks नहीं देगा, 2 marks देगा, ठीक है. तो अगर मान लीजिए कि आपका 70 में से अगर 2 marks अगर आपको मिलता है, ठीक है, तो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. 70 भी मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सिर्फ मैं मैकेनिकल को कंसिडर करके चल रहा हूँ, बाकी 15 marks में आपका एप्टीट्यूड और बाकी 15 में आपका मैथमेटिक्स तो है, ठीक है. तो इस 70 में से अगर आपको 2 marks मिल रहा है आज के टाइम पे, जहाँ पे 90 marks आने के बावजूद भी आपको पता नहीं है कि आपकी फर्स्ट रैंक आएगी कि नहीं आएगी, तो जब इतना कॉम्पिटिशन है तो जो बेसिक पार्ट है वो तो मत छोड़िए एटलीस्ट, ठीक है. So you will get the 2 marks from here if you will get the question there. And देखिए इसमें से क्या है कि पहले बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं 2000 से पहले,
जो स्पेशली लाइक जो ट्रूथ एंड फॉल्स आता था, फिल इन द ब्लैंक्स आते थे या फिर एमसीक्यू जो आते थे, उसमें थ्योरी क्वेश्चंस बहुत सारे हैं एक एक मार्क्स के। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स भी बहुत सारी हैं जो आपकी 2000 से पहले 5 मार्क्स के जो क्वेश्चंस आते थे गेट एग्जाम में, वो क्वेश्चंस बहुत सारे पूछे गए हैं इसमें। तो मेरा जो अनुमान है लाइक अभी तक 1987 से लेकर 2020 तक 31 to 35 क्वेश्चंस इसमें से पूछे गए हैं। और देखिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब भी आपका थ्योरी क्वेश्चंस आता है तो 1 मार्क्स का आया है, और जैसा मैंने बोला कि लाइक 2000 से पहले ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो वो 3 मार्क्स या फिर 5 मार्क्स में पूछे गए हैं। बट अगर आप ईडीएम ईसीएम पे न्यूमेरिकल देखेंगे जो आए हैं 2000 के बाद, वो न्यूमेरिकल्स में न्यूमेरिकल्स आए हैं दैट इज डायरेक्टली आस्क्ड इनटू 2 मार्क्स और लिंक क्वेश्चन समवेयर आल्सो देयर, सो इट विल गिव यू दैट विल गिव यू द 4 मार्क्स। ओके तो देखिए अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको 2 मार्क्स भी दे सकता है और 4 मार्क्स भी दे सकता है, ठीक है, 4 मार्क्स भी दे सकता है। तो देखिए अगर व्हाई आई एम टेलिंग अगेन टू प्रिपेयर इट के दिस इज वेरी वेरी इजी, ठीक है, बहुत ही इजी है। देखिए पूरा मशीनिंग एंड मशीन टूल बहुत ही इजी है। ये तो क्या होता है कि यूनिवर्सिटी में हम लोगों को सब थ्योरी पढ़ाते हैं, न्यूमेरिकल नहीं करवाते हैं। अगर न्यूमेरिकल कराने लगे तो मुझे ऐसा लगता है कि फाइनल ईयर में ही बच्चे बहुत अच्छी रैंक ले लेंगे गेट में, ठीक है, बट कराते नहीं है बिकॉज ऑफ द लेजीनेस, ठीक है। तो डेफिनेटली इट विल गिव यू 2 to 4 मार्क्स एंड एट द एंड वी विल डिस्कस दिस टॉपिक विच इज अ प्रिंसिपल ऑफ, जैसा मैंने बोला कि लाइक 1 to 2 आवर्स विल कंप्लीट दैट वन। एंड ज्यादातर अभी क्वेश्चन गेट में नहीं आए हैं इससे, लेकिन अदर एग्जामिनेशन में आए हैं, सो दैट विल ऑल्सो ट्राई टू कवर इन दैट। तो देखिए ओवरऑल अगर मैं बताऊं तो 4 मार्क्स, 4 to 5 मार्क्स फ्रॉम द मशीनिंग एंड मशीन टूल ऑपरेशन। ओके तो 4 to 5 मार्क्स कम नहीं होते हैं, ठीक है, सो दैट्स व्हाई आई सजेस्ट दैट यू शुड गो फॉर इट। एंड आई पर्सनली सजेस्ट कि लाइक वंस वी विल कंप्लीट दिस थ्योरी पार्ट एंड वी विल कंप्लीट द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स दैट हैज बीन आस्क्ड प्रीवियसली इन द गेट एग्जामिनेशन एज वेल एज इन द इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जामिनेशन, अगर आप इतना कवर कर लेंगे तो आपका 4 to 5 मार्क्स फिक्स है, ठीक है, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है, 4 to 5 मार्क्स आपका फिक्स है। लेकिन इसके लिए आपको ऐसा करना पड़ेगा कि वीडियो को सिर्फ देखने से काम नहीं चलेगा, आपको जब भी हम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स करेंगे तो एटलीस्ट आपको अपना कैलकुलेटर तो हाथ में रखना है, ठीक है, कैलकुलेटर इन द नोट नोटबुक एंड पेन जो भी है, ठीक है, दैट यू शुड ऑल्सो गो फॉर दैट न्यूमेरिकल। ओके देखिए क्या है, आपको वीडियो है, आपकी ऑनलाइन क्लासेस तो है नहीं, ये सारे वीडियोस हैं, तो क्या करिए कि जैसा मान लीजिए कोई न्यूमेरिकल आता है सामने, सो यू जस्ट पोज दैट वीडियो एंड यू जस्ट गो फॉर द कैलकुलेशन एट योर ऑन बेसिस, अगर आपको फॉर्मूलाज पता है तो। ओके देन यू क्रॉस चेक द आंसर विद मी बिकॉज समटाइम्स इट हैपन दैट हम भी टीचर्स भी गलत हो जाते हैं, ठीक है, बिकॉज ऑफ द ह्यूमन एरर। ओके एज आई सेड, सो दिस इज ऑल अबाउट फ्रॉम माई साइड इन दिस वीडियो एंड थैंक यू सो मच गाइज, सो आई विल सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो। ओके सो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग दिस वीडियो।